अगर आपके पास Redmi 13 13C है तो उसके अंदर सिस्टम साउंड को कैसे बंद कर सकते हैं, कैसे ऑन कर सकते हैं। यानी कि जब भी आप किसी को नंबर मिलाते हैं, कुछ इस तरह से साउंड आता है या कभी भी किसी चीज़ को टच करते हो तो आपका टिक टिक की आवाज़ आती रहती है। तो उसको बंद करने के लिए आपको जाना होता है सबसे पहले सेटिंग में, इस पे आपको टैप कर देना है। टैप करने के बाद नीचे की साइड जाएँगे, यहाँ पे आपको दिख जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पे आपको चले जाना है। नीचे की साइड जाना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा एडिशनल सेटिंग, इस पे आपको टैप कर देना है। तो फर्स्ट नंबर पे दिख जाता है डायल पैड साउंड, इसको आपको बंद कर देना है। इससे क्या होता है कि मान के चलो जो भी आपके नंबर-वंबर मिलाते हो, जो टी-टी की आवाज़ आती है वो आपकी बंद हो जाती है। बाकी यहाँ पे टच साउंड होता है, तो इसको आप बंद कर देंगे तब किसी का भी साउंड नहीं आएगा। बाकी यहाँ पे आपको दिख रहा होगा प्ले साउंड विद लॉकेड डिवाइस, इसको आपको इनेबल कर देना है। यानी कि जब आप इनेबल करते हैं, जब भी आपका फ़ोन लॉक होता है तो टिक किसी ना आवाज़ आती है और ऑन होता है तब भी एक आवाज़ आती है। बाकी यहाँ पे आपको दिख रहा होगा प्ले साउंड विथ टॉकिंग स्क्रीनशॉट। टेकिंग स्क्रीनशॉट का मतलब होता है जब भी आप स्क्रीनशॉट लेते हो तब वही आपका साउंड होता है। अगर बंद करना होगा तो बंद कर दीजिएगा, ऑन करना होगा तो ऑन कर लीजिएगा। बाकी यहाँ पे आपको दिख रहा होगा प्ले साउंड विथ डिलीटिंग आइटम्स, यानी जो भी आप डिलीट करते हो तो एक आवाज़ आती है, तो उसको आपको ऑन करना है तो कर लीजिएगा। बाकी यहाँ पे आपको दिख जाता है प्ले साउंड विथ चार्जिंग इन कनेक्टेड, तो इसको ज़रूर से ज़रूर इनेबल करके रखिएगा। चाहे इनको इनेबल करें या ना करें, इससे क्या होता है कि मान के चलो जब भी आप चार्जिंग लगाते हो तो आपको इतना साउंड से पता चलता है कि हाँ भाई चार्जिंग से कनेक्टेड है। तो इससे पता चल जाता है कि भाई कभी आपने लगाया और कनेक्ट हुआ है कि नहीं हुआ, ऐसे लगा के छोड़ दिया और दिन भर देखा तो चार्जिंग 0% हुई है। तो इसको इनेबल करके रखेंगे तो साउंड की वजह से आपको पता चल जाता है कि आपका फ़ोन चार्जिंग हुआ या नहीं हुआ। बाकी यहाँ पे आपको दिख रहा होगा प्ले स्टार्टअप एंड ऑडियो, इसको आपको इनेबल करके रखना है, ठीक है? तो कुछ इस तरह से आप कर लीजिएगा। बाकी इनको जो भी बंद करना होगा आप अपने हिसाब से इसको एडजस्ट भी कर सकते हो। तो अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।